अस्सलामुअलैकुम, मैं हसन और आप देख रहे हैं अनबॉक्स फन चैनल। आज हम मिनी ड्रिल मशीन का रिव्यू करने वाले हैं। होप आपको ये वीडियो पसंद आएगी। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अगर आपको पसंद आए तो बेल आइकन को भी दबा दें। तो चलिए रिव्यू शुरू करते हैं। तो ड्रिल मशीन का बॉक्स कुछ इस तरह का है। काफ़ी अच्छी प्लास्टिक से बना हुआ है। ऊपर थोड़ी सी रफ फिनिश है। काफ़ी अच्छा बॉक्स है। इजीली आप इसको कैरी कर सकते हैं। कैरिंग बॉक्स है, आराम से इजीली हर जगह आप कैरी करके लेके जा सकते हैं। तो चलिए इसको ओपन करके देखते हैं इसमें क्या क्या हमें मिलता है। तो सामने की साइड पे हमें ऊपर वाली जगह पे ये ग्राइंडर्स देखने को मिलते हैं। उसके ऊपर इसकी कुछ और एक्सेसरीज हैं। ये हमारी मेन ड्रिल मशीन है। इसको हम साइड पे कर लेते हैं। एक अदर चार्जर है आपका, इसमें काफ़ी भारी चार्जर है। और ये चार्जर जो है, ये चार्जर 12 वोल्ट 1000 मिली एम्पेयर का है, जो 220 वोल्ट इसका इनपुट है। बॉक्स में इसके अलावा आपको बहुत सारे ग्राइंडर्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि उसके अलावा आपको इसमें एक पैकेट देखने को मिलता है। देखते हैं इसमें क्या है। ये इसकी कुछ एक्सेसरीज हैं जिनसे ये ड्रिलिंग करेगी ये मशीन। ऊपर वाली साइड पे इसके कुछ और पार्ट्स हैं जो इसके अंदर ही फिक्स होंगे। बाकी एक्सेसरीज को लगाने के काम आते हैं ये पार्ट्स। और एक ये डिस्क है, ये कटिंग के लिए काम आती है। ज़्यादा नहीं, लेकिन ये पॉप स्टिक्स वगैरह आराम से इजीली काट सकती है। तो ये इसका डिस्क कटर है, कुछ इस तरह अटैच हो जाता है इसके साथ और ये मशीन में लग जाता है। मशीन में लग जाएगा यहाँ पे इस तरह। लेकिन मेरे से गलती से ब्रेक हो गया और देखते हैं मार्केट में, ढूंढते हैं इसको, मार्केट में शायद मिल जाए। तो हमें मार्केट से तो ये नहीं मिला, तो खुद ही हमने बना लिया है घर में। ये टिन को काट के बना लिया है। हमने इसको अटैच कर दिया इसके साथ, तो ये बिल्कुल कटर बन गया। ये इसकी एक्सेसरीज हैं और आप मशीन देखते हैं मशीन कैसी है। दूसरे नंबर पे एक सोल्डरिंग आयरन है। ये 30 वॉट का है और 200 रुपये में मिला था मुझे ये। तो इसको भी मैंने सोचा कि वीडियो में डाल दूँ, तो खोलते हैं इसको फिर। पैकिंग तो बहुत अच्छी है इसकी। कुछ इस तरीके से इसकी पैकिंग थी। इसकी तार बहुत लंबी है तक, काफ़ी लंबी तार है इसकी। और ये ब्रेक निप के साथ आता है। इसके साथ ये इसकी कुछ एक्सेसरीज हैं जिनके साथ इनको यूज़ किया जाता है। होप आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और इस तरह की मोर वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सकें। अल्लाह हाफिज़।